the questions from your assignment? Do you have any doubt? No, I didn't do it. Like, okay, assignments are given to try the questions, right? So you need to try the questions whenever you get assignment. And this you will have to do on a daily basis, right? आपको हर रोज क्वेश्चन मिलेंगे, आपको हर रोज असाइनमेंट मिलेगा, एवरीडे आपको असाइनमेंट मिलेगा, तो आपको उन असाइनमेंट के क्वेश्चंस को ट्राई करना है, ठीक है? ओके, तो कल हमने कहां तक डिस्कशन किया था? व्हाट वाज द लास्ट थिंग दैट वी डिस्कस यस्टरडे? सर बता सकते हैं आप कि कल हमारा डिस्कशन कहां तक हुआ था? व्हाट वाज द लास्ट थिंग दैट वी डिस्कस्ड यस्टरडे? सुपरपोजिशन प्रिंसिपल ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड. ओके, दैट वाज द लास्ट. ओके, आई एम गिविंग यू वन मोर क्वेश्चन, प्लीज ट्राई इट फास्ट सो दैट वी कैन गो टू द नेक्स्ट टॉपिक. बट बिफोर दैट आई वॉन्ट टू चेक योर मेमोरी. How much do you remember that superposition principle? So for that, I'm giving you a question, just a basic question. I am having a charge of, let's say, 2 coulomb here, and I'm having charge of 4 coulomb here. And let the triangle, this triangle is an equilateral triangle, and the length of this triangle is 10 centimeter each. Iska bhi length 10 centimeter, iska bhi length 10 centimeter, or iska bhi length 10 centimeter. ठीक है? और आपको बताना है. मान लो आप ये पॉइंट ए, ये पॉइंट बी और ये पॉइंट सी, तो आपको बताना है फाइंड मैग्नीट्यूड ऑफ नेट इलेक्ट्रिक फील्ड एट ए. ए पे आपको नेट इलेक्ट्रिक फील्ड बतानी है. तो जो भी कल की क्लास जिन्होंने अटेंड किया था, दोज हु अटेंडेड माय लास्ट क्लास, उसमें से कोई मुझे बता सकता है व्हाट वर द स्टेप्स टू सॉल्व दिस प्रॉब्लम? व्हाट इज द फर्स्ट थिंग दैट यू विल डू टू सॉल्व दिस प्रॉब्लम? जब भी आपको ऐसा क्वेश्चन मिलेगा तो फर्स्ट थिंग जो आपके माइंड में आती है, व्हाट इज दैट? Direction. Yes, the first thing that we have to take is the direction, because this charge is positive and this charge is also positive. The direction of this 2 coulomb would be like this, yeah, because if you remember, the direction of electric field was away from the charge. If the charge is positive, agar koi charge positive hai, to direction was away from the charge. Isi tarah se ye 4 coulomb, to iski bhi direction aise hogi, away from the charge. Let me call this electric field as E1. Let me call this as electric field as E2. The angle between them will be 60 degree, obviously, because it is an equilateral triangle. तो अब इसके बाद मैंने आपसे क्या बोला था? The next that you were supposed to solve was the value of electric field due to these charges individually. Who will tell me what is the formula of electric field due to a charge? KQ upon R square. Yes, you're right. So KQ upon R square. K is your 9 into 10 to the power 9. Q is 2 and it is in coulomb, so you don't need to change its unit. And this distance at which you are calculating the electric field, this distance is 10 centimeter. Because this is in centimeter, you will have to convert it into meter. Theek hai? And you can write 10 centimeter as equal to 10 into 10 to the power minus 2 meter. Means 10 centimeter can be written as equal to 10 to the power minus 1 meter. Is it clear to all? Aap yahan par likhenge 10 to the power minus 1 meter ka square. Theek hai? To E1 ki value kya ho jayegi?
it will become 18 into 10 to the power 9 divided by 10 to the power minus 2. Because आप अगर a to the power n है और उसका whole पे power m ले लो, तो it becomes a to the power n multiplied by m. मतलब जैसे 10 to the power minus 1 है and ये 2 है, तो आप लिखेंगे 10 to the power minus 1 multiplied by 2, that is equal to 10 to the power minus 2. The power will become this 10 to the power minus 2. तो ये कितना हो जाएगा? अच्छा, इस पावर को ऊपर ले जाओ, तो ये हो जाएगा 18 into 10 to the power 11. ठीक है, this is the electric field due to this charge in Newton per coulomb, right? Similarly, E2 अगर हम निकालें, that is the electric field due to the charge of 4 coulomb, तो क्या लिखेंगे आप? Again, you will write it as 9 into 10 to the power 9. The value of charge is 4 and divided by again 10 to the power minus 1 the whole square, because this length is also 10 centimeter. So you will write it as 36 into 10 to the power 9 upon 10 to the power minus 2. If you solve this, you will get this result as 36 into 10 to the power 11 Newton per coulomb. Is it clear till here? Please respond to me. Yes, sir. Now, finally, what you are supposed to do, you will now use the addition rule for vectors. And what was that rule? E1 square plus of E2 square plus of twice of E1 E2 cos 60 degree. This was the formula to add the two vectors. Why are you taking this as 60 degree? Because the angle between these two, E1 and E2, is 60 degree, right? तो E net की वैल्यू क्या आएगी? E net की वैल्यू आ जाएगी आपकी E1 squared and all this, just substitute the values here. 18 into 10 to the power 11 the whole square plus of 36 into 10 to the power 11 the whole square. आप पहले यहां तक नोट कर लो, because I need some space to write the next part of it. तो प्लीज आप पहले यहां तक नोट कर लो, हरी अप. नोट कर लेना तो बता देना. नोट कर लिया सर आपने यहां तक? यस सर. यस सर. Okay, so I'm erasing the list of the equation that I have already written. Sab erase kar do. Chalo, further hum ispe kya likhenge? Further I write plus of 2 into 18 into 10 to the power 11, 36 into 10 to the power 11, cos 60 is 1 by 2. This 2 and this 2 will cancel out. Okay, this 2 and this 2 will cancel out. The net value of electric field will be equal to. आप अगर यहाँ पर देखें तो आप इस बात को ऐसे भी लिख सकते हैं सर. सर ये जो 18 into 10 to the power 11 square है, अगर आप इसको simplify करेंगे तो आप कैसे simplify करेंगे? Square है ना, तो square means 18 multiplied by 18, that will be 324. और ये कितना है? Into 10 to the power 11. तो इसका भी स्क्वायर करोगे? तो मुझे एक बात बताओ, 10 to the power 11 का स्क्वायर है, मतलब 2 will be multiplied by 11. तो ये 22 होगा या नहीं होगा? Sir, did you understand what I'm saying? Yes. Sir, ये होगा 10 to the power 22. क्योंकि इसका भी स्क्वायर किया ना आपने? Plus of 36 square. 36 square means 36 into 36. Although this result is very a typical one, but don't worry about it. मैं आपको सिर्फ method सिखा रहा हूँ. 10 to the power 22. Plus of last what you have, 18 into 36.
So if you multiply 18 and 36, you will get this as 648. And 10 to the power 11 multiplied by 10 to the power 11. 10 to the power 11 multiplied by 10 to the power 11. Who will tell me what will be this value? What will be this value? 10 raised to the power 22. Because when you multiply the same base, then the power just adds. Yes. So this power will only add up. So this will become equal to 22. Means you can, if you can see this, so you can observe this clearly. This 10 to the power 22, this 10 to the power 22, and this 10 to the power 22 is common in all of these three terms. Means I can take 10 to the power 22 as common, and I can simply add 324 with what? With 1296 and plus 648. If you add all this, you will get this as 2268. Okay. Iska matlab E net can even be written as equal to under root of 2268. I don't know what will be the value of this. So you, in your free time, you can find the root multiplied by 10 to the power 11. Because see, this is 10 to the power 22. Root means power becomes half. So if you will write it as 10 to the power 22 multiplied by half, so this will become equal to 10 to the power 11. This will be your value. Okay, so this is your value of electric field. Or this will be the magnitude of electric field. नोट करिए, बताइए, मैं इसको इरेज करूं, एंड वी विल गो टू द नेक्स्ट टॉपिक ऑफ दिस इलेक्ट्रिक फील्ड. हो गया सर, इज इट डन? यस सर. यस ओके. ओके, फ्रॉम हियर ऑन वी गो टू द नेक्स्ट टॉपिक व्हिच इज इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस, और इट इज आल्सो कॉल्ड एज इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स. You can get question, conceptual question on this topic of electric field lines or electric lines of force. You can get conceptual question based on this. So first of all, let us define what is electric field lines. What is electric field lines? What is electric field lines? The sabse pehli baat samjho. Electric field lines are imaginary or hypothetical lines. Yaad rakho, in real we don't get these lines. Electric field lines does not exist really, but it is a hypothetical concept which was given by Faraday. So it is just a hypothetical lines which we assume to understand the behavior of electric field. Phir se main repeat kar raha hu ki electric field lines are hypothetical lines. They doesn't have any real existence, but we assume these electric field lines just to understand the behavior of electric field. Electric field ka behavior समझने के लिए हम इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस कंसीडर करते हैं. ठीक है, अब पॉइंट ये है कि व्हाट इज दिस इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस, ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस होती क्या है. तो अब इस बात को समझो सर, आपको मैंने, अगर आपको याद हो, इलेक्ट्रिक फील्ड मैंने बताया था और मैंने आपसे बोला था कि मान लो देयर विल बी अ चार्ज व्हिच इज कॉल्ड अ सोर्स चार्ज, और मान लो ये सोर्स चार्ज है क्यू, और इसके पास अगर आप दूसरा चार्ज ला के रखो जिसको मैं टेस्ट चार्ज का नाम दे रहा था, अगर आपको याद हो तो. If a test charge is placed near the source charge Q, let that test charge be Q, a small Q. What will happen? Is test charge pe force lagega ya nahi lagega? Will this experience a force or not? Bhai, test charge pe force lagega? Yes, sir. Agar test charge pe force lagega, to yahan par ye source charge bhi humne positive liya hai, aur test charge to will be positive always.
तो ये जो फोर्स होगा दिस फोर्स विल बी द फोर्स ऑफ रिपल्शन. ये फोर्स कैसा होगा? तो दिस विल बी द फोर्स ऑफ रिपल्शन. तो अगर मान लो इसको कोई रिपेल कर रहा है तो बिकॉज ऑफ दिस रिपल्शन ये टेस्ट चार्ज विल ऑब्वियसली टेंड टू मूव अवे फ्रॉम द सोर्स चार्ज. ये जो टेस्ट चार्ज है वो क्या करेगा? वो सोर्स चार्ज से दूर भागेगा. इट विल टेंड टू मूव अवे फ्रॉम द सोर्स चार्ज. ये सोर्स चार्ज से दूर भागेगा. इट विल टेंड टू मूव अवे. तो व्हेन इट विल मूव अवे फ्रॉम दिस सोर्स चार्ज इट विल टेक सम पाथ, राइट? मतलब अगर मान लो मैं आपको कहूं कि मैं आई एम वॉकिंग, ठीक है, तो आई एम वॉकिंग. इफ आई एम वॉकिंग तो आई विल बी वॉकिंग ऑन सम पाथ, राइट? आई विल बी हैविंग माय पाथ ऑन विच आई वुड बी वॉकिंग, राइट? तो ये पाथ जो है, समझ रहे हो मेरी बात, कि अगर मैंने आपको किसी बॉडी को कहा कि इट इज इन मोशन या वो चल रहा है तो ऑब्वियसली देर विल बी सम डिफाइंड पाथ जिसपे वो चल रहा होगा. देर विल बी सम पाथ ऑन विच दैट बॉडी वुड बी मूविंग, ठीक है? तो ऐसे ही अगर ये चार्ज ड्यू टू रिपल्शन इट विल मूव अवे फ्रॉम द सोर्स चार्ज. ये सोर्स चार्ज से ये जो टेस्ट चार्ज है इट विल बी रिपेल्ड. तो इट विल टेंड टू मूव अवे फ्रॉम द सोर्स चार्ज. तो जब ये सोर्स चार्ज से दूर भागेगा तो देर विल बी सम डिफाइंड पाथ ऑन विच दिस चार्ज विल मूव. दैट पाथ कैन बी लाइक दिस और दैट पाथ कैन बी लाइक दिस और दैट पाथ कैन बी लाइक दिस, वॉट एवर बी द पाथ, बट देर विल बी सम डिफाइंड पाथ ऑन विच this test charge will move. Is it clear to all? So this path on which test charge moves or will tend to move in an electric field due to the force of repulsion or attraction, this path is known as electric field lines. Nahi yahi baat samajh mein. I'm writing this. The path along which test charge moves in an electric field is known as electric field lines. Or electric lines of force. ठीक है, जिस पाथ के अलोंग आपका कोई भी पार्टिकल मूव करेगा, चार्ज पार्टिकल, उस पाथ को हम क्या कहते हैं? इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस कहते हैं. दैट पाथ इज कॉल्ड एज इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस और इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स. इज इट अंडरस्टूड बाय एवरीवन? प्लीज टेल मी, प्लीज रिस्पॉन्ड यस और नो. हैव यू अंडरस्टूड द मीनिंग ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस, द डेफिनेशन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस? एवरीवन प्लीज रिस्पॉन्ड. Okay, if you have understood the definition of electric field lines, now we are supposed to discuss the properties of these field lines. Properties of electric field lines. What are the properties of electric field lines? What are the properties of electric field lines? What are the properties, right? So we are just supposed to discuss the properties. Yes, bolo, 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 bolo. You're saying something. Bolo. Bolo. Someone was saying something related to these field lines. Nahi yaad aaya? Koi mujhe bata sakta hai? Can anyone tell me any of the property, whatever you like, any of the property of your choice? Can anyone tell me? Any one of you? Sonam Wangmo, can you tell me property? Any of the property, whichever you remember or whichever you like to tell. It moves from positive to negative, sir. Yes, so that field is a lines. Property. Yes, electric field lines will always be directed from positive towards positive negative. Positive to negative, yes. Sir. Right, very good. Any other can tell any of the property? We are field lines can never intersect each other. Very good. Field lines can never intersect each other. Bahut badhiya, very good. Sering, can you tell me any property of electric field line?
Sir, can I tell? Yes, yes, of course. Anybody. Sir, field lines are concentrated at the pole, sir. That means at the North Pole and the South Pole. They are concentrated. See, okay, good. But here we don't have North Pole and South Pole because we are talking about the charge. And in the case of charge, either we'll be having positive charge or negative charge. So you can, yes, you can say, instead of saying poles, you can simply claim that okay, the strength of field lines would be more at positive and negative charges. And will be it will be less when we go away from the charges. Away from it, yes. So, okay. Yes. So, okay, I'll just remind you the properties. So I will be discussing all the properties one by one. Just listen to it. And then we will understand some conceptual question that may be asked in CBSC or the type of question that has already been asked in CBSC related to the electric field lines. So sabse pehli property. Sabse pehli property, it is a continuous curve. It is a continuous curve without any break. Means you cannot have any kind of break in a curve of field lines. Or for example, agar maan lo ki main aapse kehta hu ki this is an electric field line. I have no issue with this. This can be an electric field line, right? This can be an electric field line. Hai na? Aur yahan par, agar main aapse kahun ki ye electric field lines hai, ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन है विच हैज अ ब्रेक इन इट, मतलब यहां से यहां तक है लाइन और यहां से यहां तक है लाइन बट बीच में ब्रेक आ गया, ठीक है? तो ब्रेक पॉसिबल नहीं, यू कैन नॉट हैव एनी काइंड ऑफ ब्रेक। मतलब ऐसा नहीं हो सकता कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस एक पॉइंट तक है उसके बाद फिर ब्रेक आ गया फिर उसके बाद इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स आ गई, ऐसा पॉसिबल नहीं। इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स विल ऑलवेज बी कॉन्टिन्यूअस लाइन विच विल हैव नो ब्रेक इन इट, ठीक है? क्यों ऐसा है दैट विल अंडरस्टैंड जस्ट नाउ। देखो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स बेसिकली गिव्स यू आइडिया ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड, मतलब अगर इफ एट सम पॉइंट यू आर हैविंग इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स, इसका मतलब है कि एट दैट पॉइंट इलेक्ट्रिक फील्ड एग्जिस्ट, मतलब अगर इन अ रीजन इलेक्ट्रिक फील्ड एग्जिस्ट करेगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन होगी, और अगर इलेक्ट्रिक फील्ड होगा तो एक पूरे रीजन में होगा ना। मान लो अगर ये रीजन है बेटा, तो इस पूरे रीजन में इलेक्ट्रिक फील्ड है तो इस पूरे रीजन में इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स ड्रॉ होगी। मतलब अगर मैं कोई इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन शो करता हूं, मैं आपसे कहता हूं ये मेरा इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन, तो ये पूरे रीजन में हो सकता है ना, होगा। ऐसा तो नहीं हो सकता कि कहीं पर इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन ब्रेक हो जाए और फिर अचानक आ जाए। अगर यहां पर ब्रेक हो गया इसका मतलब है कि इस पोर्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो गई, विच इज नॉट पॉसिबल। अगर कोई रीजन है तो उस पूरे रीजन में इलेक्ट्रिक फील्ड होगी, ऐसा नहीं कि उस रीजन के किसी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड होगी और किसी दूसरे पॉइंट पर नहीं होगी, ये पॉसिबल नहीं। समझ में आ रही बात? So that is why electric field lines are continuous curve without any break. इसमें कोई ब्रेक नहीं होता है, it is always a continuous curve. It will always be a continuous curve. ठीक है? अच्छा, दूसरी property, what is the next property? Tangent at any point on the field line gives the direction of force at that point. ठीक है, क्या मतलब हुआ इसका? इसका मतलब हुआ अगर मान लो ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन है ना, इस पे किसी भी पॉइंट पे, लेट मी से इस पॉइंट पे अगर मैं टेंजेंट ड्रॉ कर दूं, आई थिंक एवरीवन इज अवेयर ऑफ दिस टेंजेंट, राइट? एवरीवन नोज व्हाट इज अ टेंजेंट। अगर मैं टेंजेंट ड्रॉ कर दूं तो जो टेंजेंट की डायरेक्शन होगी वही उस पॉइंट पे फोर्स की डायरेक्शन होगी। डिड यू अंडरस्टैंड? कि किसी भी पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन पे, किसी भी पॉइंट पे, लेट्स से अगर मैं ये पॉइंट लेता हूं, तो इस पॉइंट पे जो टेंजेंट की डायरेक्शन होगी, मान लो ये आर है, तो जो टेंजेंट की डायरेक्शन होगी वही उस पॉइंट पे किस चीज की डायरेक्शन होगी? फोर्स की। इज इट क्लियर टू ऑल? तो किसी भी पॉइंट पे आप टेंजेंट ले लो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन पे, वो आपको फोर्स की डायरेक्शन बता देगा। दैट इज व्हाई दिस इज आल्सो नोन एज इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स, बिकॉज देखो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन से हमें फोर्स की डायरेक्शन का भी पता चल गया है ना, तो इसीलिए हम इसको इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस भी कहते हैं या इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स भी कहते हैं। इज इट क्लियर टू एवरी वन ऑल द टू प्रॉपर्टीज दैट आई हैव जस्ट एक्सप्लेन? इज इट क्लियर टू ईच ऑफ यू? शुड आई रिपीट इट? यस सर। Have you understood this?
जल्दी नोट करो, नोट करके मुझे बताओ, मैं और प्रॉपर्टीज डिस्कस करूंगा जल्दी से। सर आई डिडंट गेट द सेकंड पॉइंट सर। ओके सी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस विल बी अ कर्व, इट वुड बी अ लाइन राइट, and that yes, line sir. can be a straight line or it can be a curve or it can have any shape, hai na, either a straight or curve, hai na? Yes sir. Agar aap kisi bhi electric field lines, either it is a straight or a curve, agar us electric field line ke kisi bhi point pe aap tangent draw kar do, if you take the tangent to any point on the electric field line, for example, मान लो मैं दो तरह की field lines consider कर रहा हूँ, एक ये मान लो और एक ये। अगर मैं इस पे इस point पे tangent लेता हूँ, तो ये जो tangents की direction है ना किसी भी point पे, वो उस point पे मुझे force की direction बताएगा। समझ में आई बात? चाहिए सर। tangent की direction है ना? अच्छा, अगर ये straight है, straight पे tangent लूँगा, तो all the tangent will be in the same direction। इसका मतलब अगर field lines ऐसे हैं तो फोर्स की डायरेक्शन फिक्स होगी, एक ही डायरेक्शन हो सकती है फोर्स की। बट अगर फील्ड लाइंस कर्व है, इसका मतलब ये होगा कि फोर्स की डायरेक्शन हर पॉइंट पे चेंज हो रही है, एंड दैट डायरेक्शन कैन बी ग्राफिकली अंडरस्टूड बाय ड्राइंग द टेंजेंट टू दैट पॉइंट। क्लियर है? यस सर। ओके, मैं इसको इरेज कर रहा हूं, आई एम गोइंग टू द थर्ड प्रॉपर्टी नाउ, विच इज द एक्सटेंशन ऑफ सेकेंड प्रॉपर्टी। और आप लोगों को ये याद होगा, नो टू इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस, इंटरसेक्ट, यस, कैन इंटरसेक्ट ईच अदर, ठीक है? इसका मतलब अगर मान लो ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन है और ये दूसरी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन है, तो दोनों एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट करे ये पॉसिबल नहीं है। इफ दीज टू आर फील्ड लाइन्स, तो दे कैन नॉट इंटरसेक्ट एट अ पॉइंट। अब आपको देखो, सीबीएसई में आपसे ऐसे भी पूछा जा सकता है, व्हाई टू इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस कैन नॉट इंटरसेक्ट ईच अदर। ऐसे क्वेश्चन हो सकता है आपको कि व्हाई टू फील्ड लाइंस कैन नॉट इंटरसेक्ट ईच अदर, तो हाउ विल यू जस्टिफाई दिस, कि क्यों ऐसा होगा कि दो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन इंटरसेक्ट नहीं करेगी। तो देखो बेटा, इस पॉइंट पे जहां पर इंटरसेक्ट हो रहा है, यहां पर कितनी फील्ड लाइन है बच्चे, हाउ मेनी फील्ड लाइन्स वी आर हैविंग? टू। Two. So if we have two field lines, means I can draw two tangents. एक ही point पे मैं दो tangent बना सकता हूँ। एक तो इस नीचे वाली line के लिए और दूसरा tangent मैं बना सकता हूँ इस ऊपर वाली line के लिए। I can have two tangents at the same point. और tangent क्या बताता है? Tangent at a electric field line gives you the direction of force. Direction of force. इसका मतलब एक ही point पे, एक ही पॉइंट पे यू आर हैविंग टू डिफरेंट डायरेक्शन ऑफ फोर्स। एक ही पॉइंट पे चार्ज पे दो डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है, ठीक है? एक ही फील्ड के अंदर चार्ज पे दो डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है, इज इट पॉसिबल? फील्ड एक ही है। मान लो कि अगर मैं आपसे कहता हूं कि ये इलेक्ट्रिक फील्ड, ये रीजन है इलेक्ट्रिक फील्ड का, ये एक ही फील्ड है, इसमें अगर मैं चार्ज रखूं, तो या तो वो चार्ज पे रिपल्शन का फोर्स लगेगा या अट्रैक्शन का लगेगा, डिपेंडिंग ऑन कि चार्ज पॉजिटिव है या नेगेटिव है। अगर इलेक्ट्रिक फील्ड में हमने पॉजिटिव चार्ज रखा तो रिपल्शन का फोर्स लगेगा, और नेगेटिव रखा तो अट्रैक्शन का लगेगा, तो कोई एक ही फोर्स तो लगेगा ना, आइदर रिपल्शन और अट्रैक्शन। नहीं आ रही बात समझ में बेटा? इस बात को ऐसे समझो, मान लो मैं आपसे कहता हूं कि ये इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन, इसमें मैंने पॉजिटिव चार्ज रख दिया, पॉजिटिव चार्ज, तो आपको मैंने पढ़ाया है कि इफ यू हैव अ पॉजिटिव चार्ज प्लेस्ड इनसाइड एन इलेक्ट्रिक फील्ड, तो द डायरेक्शन ऑफ फोर्स ऑन दैट पॉजिटिव चार्ज विल बी इन द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड। यही तो पढ़ा है ना, एक ही पर्टिकुलर डायरेक्शन हो सकती है इस पर। ऐसा तो नहीं हो सकता कि ये चार्ज इधर भी फोर्स लग रहा होगा और इधर भी फोर्स लग रहा होगा एक ही इलेक्ट्रिक फील्ड में, ये तो पॉसिबल नहीं है, ठीक है? एंड बिकॉज इट इज नॉट पॉसिबल, that is why we cannot have two field lines intersecting at a point, because the moment the two field lines will intersect at a point, it will mean that we are having two direction of force on a charge in the same field at that point, which is impossible. ek field mein agar field same hai
उसमें अगर मैंने चार्ज को रखा है तो चार्ज पे कोई एक ही पर्टिकुलर डायरेक्शन में फोर्स लगेगा, इट विल नॉट एक्ट इन मोर देन वन डायरेक्शन. सबको समझ में आ गया? यस सर. इन द सेम फील्ड, इन द सेम फील्ड, इन द सेम फील्ड चार्ज कैनॉट एक्सपीरियंस फोर्स गिवन चार्ज, कह देता हूं फोर्स इन मोर देन वन डायरेक्शन. ये याद रखो, ठीक है? और ये सर आपको कैसे पता चला कि यहां पर एक से ज्यादा डायरेक्शन है फोर्स की? बाय ड्रॉइंग द टेंजेंट. अगर हम टेंजेंट ड्रॉ कर देंगे तो एक से ज्यादा टेंजेंट दिख रहा है, इसका मतलब एक से ज्यादा डायरेक्शन ऑफ फोर्स होगी, विच इज इम्पॉसिबल. ठीक है? मतलब इसमें आप रीजन जब आपको एग्जाम में पूछा जाएगा तो आप क्या लिखेंगे कि अगर ऐसा हो, इफ फील्ड लाइंस इंटरसेक्ट, ऐसे लिखेंगे आप, इफ फील्ड लाइंस इंटरसेक्ट एट अ पॉइंट इट विल मीन दैट direction of force, direction of force is more than one, which is impossible. ये possible नहीं है, ये आपका answer होगा. Clear है सबको? Yes, sir. ठीक है, प्लीज नोट कर लीजिए इसको. नोट करके बताओ. डन डन, गुड. ओके, वी मूव टू द नेक्स्ट प्रॉपर्टी. ये तो थर्ड प्रॉपर्टी हो गई कि फील्ड लाइंस इंटरसेक्ट नहीं कर सकता. व्हाट इज द नेक्स्ट प्रॉपर्टी? नेक्स्ट प्रॉपर्टी मैं आपको बता दूं, किसी भी पॉइंट पे मोर इज द फील्ड लाइंस डेंसिटी एट अ पॉइंट, मोर विल बी द strength of electric field at that point. फिर से मेरी बात सुनिए. I'll tell you what is the meaning of electric field lines density. But इसको समझो. More is the field lines density. More is the field lines density at a point. More will be strength of electric field at that point. अब let us first understand what is field lines density. मुझे एक बात बताओ, if I draw field lines like this, ऐसे, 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 है ना? और आप मुझे एक बात बताओ, यहां पर मैं कोई region consider कर लूं और यहां पर मैं कोई region consider कर लूं. Let me call this region as A, this region as B. मुझे एक बात बताइए, हाउ मेनी फील्ड लाइन्स आर क्रॉसिंग दिस रीजन ए? इस रीजन ए को कितने फील्ड लाइन्स क्रॉस कर रहे हैं? थ्री. एंड इस रीजन को भी तीन ही कर रहे हैं? थ्री. बट अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखो तो आप ये नहीं कह सकते कि एरिया ऑफ बी इज ग्रेटर देन एरिया ऑफ ए. एरिया ऑफ ए, इसका मतलब थ्री फील्ड लाइन्स इज क्रॉसिंग ए स्मॉलर एरिया और यहाँ पर थ्री फील्ड लाइन्स इज क्रॉसिंग अ बिगर एरिया और लार्जर एरिया. तो देखो डेंसिटी क्या होती है, यहां पर मैं कहूंगा नंबर डेंसिटी ऑफ फील्ड लाइंस, इसको मैं कहूंगा नंबर डेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस. इसका मतलब होगा नंबर ऑफ फील्ड लाइंस अपॉन क्या? अपॉन एरिया. ठीक है, ये डेंसिटी का मतलब है. यहां पर जो डेंसिटी वर्ड मैंने यूज किया उसका मतलब है कितनी फील्ड लाइंस है और कितने एरिया से पास हो रही है.
तो मुझे एक बात बताओ, आउट ऑफ ए एंड बी रीजन फील्ड लेंथ दोनों में तो सेम है, थ्री ही है, बट मुझे एक बात बताओ डेंसिटी कहां पर ज्यादा है? एट विच पॉइंट डू यू थिंक डेंसिटी इज? ऑब्वियसली डेंसिटी ऑफ फील्ड लाइंस, ऑब्वियसली डेंसिटी इज ग्रेटर, डेंसिटी एट ए इज ग्रेटर देन डेंसिटी एट बी, यही मतलब है इसका। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि इलेक्ट्रिक फील्ड एट ए इज ग्रेटर देन इलेक्ट्रिक फील्ड एट बी, मतलब बाई जस्ट चेकिंग द डेंसिटी ऑफ फील्ड लाइंस एट अ पॉइंट, हम वहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड के स्ट्रेंथ को भी समझ सकते हैं। जितनी ज्यादा करीब होगी फील्ड लाइंस, मतलब जितना क्लोज होगी फील्ड लाइंस किसी भी पॉइंट पर, हम कहेंगे वहां पर स्ट्रेंथ ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड उतनी ज्यादा है, और जितना फील्ड लाइंस सेपरेटेड होगी, वी विल सिंपली से दैट कि द स्ट्रेंथ ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड एट दैट पॉइंट इज लेस। ठीक है, इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं, लेस इज द सेपरेशन बिटवीन द फील्ड लाइंस, मोर विल बी द इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रेंथ, मोर इज द सेपरेशन बिटवीन इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस, लेस विल बी द स्ट्रेंथ। क्लियर है? मतलब इस बात को मैं ऐसे भी लिख सकता हूं कि लेस इज द सेपरेशन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस, मोर विल बी द स्ट्रेंथ ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड एंड वाइस वर्सा। Did you understand till here? Tell me yes or no. Yes, sir. Note कर लो इसको। नोट कर लिया बच्चों? जी सर। ओके बेटे, मूविंग ऑन। जैसे अगर मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूं, क्वेश्चन बिल्कुल बेसिक सा कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन, मैं आपसे कहूं ये ऐसे है, ये ऐसे है, ये ऐसे है, दीज आर द फील्ड लाइंस, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस, दीज आर द इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस। मैंने एक चार्ज यहां पे रखा एंड चार्ज इज पॉजिटिव एंड दिस पॉइंट इज ए। मैंने दूसरा चार्ज यहां पे रखा, वही चार्ज बी, चार्ज की वैल्यू सेम है, मास की भी वैल्यू मैं सेम ले लेता हूं। ठीक है, बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन पूछ रहा हूं, चार्ज एट ए एंड बी आर सेम, मास ऑफ द चार्ज एट ए एंड मास ऑफ द चार्ज एट बी इज ऑल्सो सेम। आपको मुझे एक बात बतानी है कि एट विच पॉइंट मोमेंटम कहां पे बराबर होगा। मोमेंटम याद है, लीनियर मोमेंटम, यू मे हैव हर्ड दिस नेम, लीनियर मोमेंटम। लीनियर मोमेंटम इज इक्वल टू एम इंटू वी होता है, याद आया? यस सर। दिस इज है ना लीनियर मोमेंटम, मास इंटू वेलोसिटी। ठीक है, तो आपको बताना है कि कौन से चार्ज का लीनियर मोमेंटम ज्यादा होगा, चार्ज ए या चार्ज बी? ऑफ कोर्स है। ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन है। लीनियर मोमेंटम आपको याद होगा पी से रिप्रेजेंट करते हैं, तो हम ये कह सकते हैं पी एट ए विल बी ग्रेटर देन पी एट बी। द रीजन इज वेरी ऑब्वियस सर, क्यों? क्योंकि यहां पर क्यों, सिंस इलेक्ट्रिक फील्ड एट ए इज ग्रेटर देन इलेक्ट्रिक फील्ड एट बी, इसका मतलब देयरफॉर फोर्स एट ए विल बी ग्रेटर देन फोर्स एट बी, एंड मोर इज द फोर्स, मोर विल बी द वेलोसिटी। आप अगर किसी बॉडी को इफ यू पुश विथ अ ग्रेटर फोर्स, दैट बॉडी विल मूव विथ अ ग्रेटर वेलोसिटी, एंड इफ यू पुश द सेम बॉडी विथ अ स्मॉलर फोर्स, दैट बॉडी विल मूव विथ अ स्मॉलर वैल्यू ऑफ वेलोसिटी। ठीक है, तो एज फोर्स इज ग्रेटर देन एट ए ग्रेटर देन एट बी, तो मींस वेलोसिटी एट ए इज ग्रेटर देन वेलोसिटी एट बी। मासेस दोनों के सेम है, मोमेंटम होता है मास इंटू वेलोसिटी, बट मास सेम है, तो ओनली वेलोसिटी विल डिसाइड द मोमेंटम। If mass is same, तो velocity decide करेगा कि किसका momentum ज्यादा है और किसका momentum कम है। तो यहां से हमें समझ में आ रहा है कि